यही कि क्या फर्क है 70 साल और 6 महीने में। मौत एक पल है बाबू मशाए। उन चीजों के लिए वक्त निकालो जिनसे तुम्हें सचमुच खुशी मिलती है। जो दिन, जो घड़ी, जो खुशी, जो भी जिंदगी में मिले उससे बटोर लो। Seize the day, my friend. क्योंकि ना जाने कल ये दिन, ये घड़ी, ये खुशी फिर मिले ना मिले। पहले इस दिन को पूरी तरह जियो, फिर 40 के बारे में सोचना। जब तक जिंदा हूँ तब तक मरा नहीं, जब मर गया साला मैं ही नहीं, तो फिर डर किस बात का। अरे फ्यूचर से इतना डरेगा तो क्या खाक जिएगा और फोकस कहाँ करेगा आज में। जितना भी ट्राई करो बनी, लाइफ में कुछ ना कुछ तो छूटेगा ही। तो जहाँ है वहीं का मजा लेते ना। जन्म कब लेना है और मरना कब है